फ्रेंड्स, आई एम सिमरन कौर। आप में से कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि लगातार स्नीजिंग जो वेदर चेंज होने की वजह से होती है उस पर हम एक वीडियो बनाएं। तो आज की जो हमारे वीडियो का टॉपिक है वो है बार बार या लगातार स्नीजिंग होना, जिसको हम एलर्जिक रेनिटाइज या फिर एलर्जी रेनिटिस कहते हैं। इसको हम हे फीवर भी कहते हैं। इसमें जो हमारे नोज़ में इन्फ्लामेशन हो जाती है जिसकी वजह से हमें ये प्रॉब्लम आती है बार बार छींके आना। इसका जो कारण है वो कुछ भी हो सकता है और पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। तो ये जो स्नीजिंग की प्रॉब्लम है इसके रीजंस कुछ भी हो सकते हैं, जैसे कि डस्ट से एलर्जी होना, या फिर हम अगर कहीं बाहर जाते हैं घर से पॉल्यूशन से एलर्जी होना। कुछ लोगों को जो घर के खाने में डाले जाते हैं मसाले यानी कि स्पाइसेस, उससे भी जो ये प्रॉब्लम है वो होने लगती है। ज़्यादातर जो ये प्रॉब्लम है कई लोगों को होती है जब वो बेड से जैसे ही नीचे उतरते हैं, पाँव ज़मीन पर रखते ही जो उनको स्नीजिंग की जो प्रॉब्लम है वो होने लगती है। कुछ लोगों को पानी के कांटेक्ट में आने से ये होती है। सो ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है और क्लाइमेट चेंज होने की वजह से ये प्रॉब्लम तो मोस्ट कॉमनली पाई जाती है। जैसे कि अगर हम वेदर चेंज हो रहा है, सर्दियों से गर्मियाँ या गर्मियों से सर्दियाँ होती है, तब ये प्रॉब्लम मोस्ट प्रोबेबली होती है लोगों को। और एल्स अगर हम बाहर हैं और बाहर नॉर्मल टेम्परेचर से हम एसी में आते हैं या एसी से बाहर जाते हैं, इन दोनों कंडीशंस में भी जो स्नीजिंग की प्रॉब्लम है ये होती है। तो इसमें क्या होता है, हमें स्नीजिंग इसीलिए बार बार होती है क्योंकि जो हमारी बॉडी में एलर्जेंस चले गए होते हैं, तो हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है वो उनके खिलाफ रिएक्ट करता है, जिसका रीज़न होता है कि हमें ये प्रॉब्लम होने लगती है। इसको हम किसी भी तरीके से ठीक कर सकते हैं, जैसे कि आप एलोपैथ की मेडिसिन खा सकते हैं, होम्योपैथ की खा सकते हैं, या नेचुरोपैथी ट्रीटमेंट ले सकते हैं, या एक्यूप्रेशर से ट्रीटमेंट ले सकते हैं। तो बहुत सारी ऑप्शंस रहती हैं। इस वीडियो में हम इसका जो उपाय है वो देखेंगे घर के घरेलू नुस्खों से और एक्यूप्रेशर से कैसे ठीक करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं घरेलू नुस्खों की। तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम घर पे जिंजर टी बना के पीते हैं तो उससे हमें इसमें बहुत ही अच्छा रिलीफ मिलता है और स्नीजिंग होना कम हो जाता है। और दूसरा हमें जो डेली फॉलो करना है वो ये है कि हमें जितना भी थ्रू आउट द विंटर्स हमेशा हमें गुनगुना पानी पीना है। हमें बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म पानी नहीं पीना और ठंडा पानी भी नहीं पीना। हमें हमेशा पानी को गुनगुना करके पीना है। उससे भी जो स्नीजिंग की प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे करके ठीक होने लगती है। और एक फाइनल जो बहुत ही ज़्यादा लाभकारी नुस्खा है, उसका क्या करना है, उसके लिए हमें एक गाय का देसी घी लेंगे जो कि आपको इजीली कहीं से भी मिल जाएगा। देसी घी को आप एक आई ड्रॉप की जैसी डिब्बी में डाल लें और डेली एक ड्रॉप उसकी आपको नोज़ में डालनी है। तो आप नोज़ में डाल के ऐसे बेड पे थोड़ा अपनी गर्दन को टेढ़ा करके लेट जाए, जिससे आपकी गर्दन नीचे को हैंग हो जाए और जो आपने घी नोज़ में डाला है वो आपके नोज़ में अच्छे से चला जाए। इससे जो नोज़ रिलेटेड कोई भी इन्फेक्शन हो, एलर्जी हो या कोई भी बीमारी हो, उसमें बहुत ही ज़्यादा वंडरफुल रिजल्ट मिलता है। अब बात करते हैं एक्यूप्रेशर में इसके ट्रीटमेंट की। एक्यूप्रेशर में हम इसका ट्रीटमेंट दो तरीके से कर सकते हैं। एक है कलर थेरेपी से और नेक्स्ट है मैग्नेट थेरेपी से। कलर थेरेपी से हमारा जो हाथ का थंब एरिया है, यहाँ पे आप देखेंगे एक उभरा हुआ भाग रहता है। जब आप आपके हैंड को ऐसे देखेंगे थंब को, तो ये जो उभरा हुआ भाग रहेगा इस पे आप एक ब्लैक कलर का डॉट लगा देंगे दोनों हाथों में। दोनों हाथों में जब आप ये ब्लैक कलर का डॉट लगाएंगे तो इससे क्या होगा कि जो भी हमारी नोज रिलेटेड प्रॉब्लम्स होंगी उसमें हमें बहुत ही वंडरफुल रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि ये जो हमारा है नोज का कॉरेस्पॉन्डेंस एरिया है और इससे अगर हम कलर से ट्रीट करते हैं तो ये हमारा जो इसका इफेक्ट है वो हमारे नोज़ की जो प्रॉब्लम यानी कि जो हे फीवर की प्रॉब्लम है उसमें हमें बहुत ही अच्छा इससे रिजल्ट मिलता है। नेक्स्ट बात करते हैं मैग्नेट्स की। मैग्नेट्स को कैसे अप्लाई करेंगे। आप ये टेप देख सकते हैं, ये टेप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगी। इस टेप को आप छोटे छोटे 6 पीसेस में काट लेंगे। 3 मैग्नेट्स आपके राइट हैंड में लगेंगे और 3 मैग्नेट्स आपके लेफ्ट हैंड में लगेंगे।
सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें जो पॉइंट की लोकेशन है वो कैसे फाइंड करनी है। इसके लिए हम 3 पॉइंट्स यूज करने वाले हैं, LI4, LI11 एंड ST45। LI स्टैंड्स फॉर लार्ज इंटेस्टाइन, ST स्टैंड्स फॉर स्टमक। तो हम इन पॉइंट्स को लगाएंगे और इससे हमें बहुत ही वंडरफुल रिजल्ट मिलेगा। आप स्क्रीन पर एक चार्ट देख रहे हैं। इस चार्ट पर आपको बहुत सारे छोटे छोटे पॉइंट्स लोकेटेड दिखाए गए हैं। इस चार्ट की हेल्प से आपको बहुत मदद मिलेगी कि आप पॉइंट्स को कैसे फाइंड आउट करें। फॉर दिस वीडियो मैं आपको दिखाती हूँ कि आपको कौन कौन से पॉइंट्स अप्लाई करने हैं। मैं इस मार्कर के साथ उन पॉइंट्स को हाईलाइट कर दूंगी। आपकी फिंगर के ये जो जॉइंट है इससे थोड़ा सा ऊपर एक पॉइंट लगाएंगे। ये देखिए, ये पॉइंट है LI4 और सेम इसी लाइन में जो सेकेंड जॉइंट है उस पे एक पॉइंट लगाएंगे, इसको कहते हैं LI11 और एक पॉइंट हम मिडल फिंगर में नेल के नीचे लगाएंगे, इस पॉइंट को कहते हैं ST45। इन तीनों पॉइंट्स पे आपको मैग्नेट पेस्ट करना है। मैग्नेट के 2 पोल होते हैं, हम सब जानते हैं। एक साइड होती है वाइट पोल और एक साइड होता है येलो पोल। इन दोनों में से हम जो येलो पोल है उसको ऊपर की तरफ रखेंगे, यानी कि येलो पोल को टेप की तरफ रखेंगे हम पूरे 6 की 6 टेप पे। मैं इन पॉइंट्स को आपको एक हाथ पे अप्लाई करके दिखा दूंगी, दूसरे हाथ पे भी बिल्कुल सेम लोकेशंस पे आपको उनको अप्लाई करना है। जैसे कि LI4 पे मैंने एक लगा दिया, LI11 पे पेस्ट कर दिया और ST45 पे पेस्ट कर दिया। ये देखिए, ऐसे आप वो जो मैंने पॉइंट्स हाईलाइट किए थे उन पॉइंट्स पर आप इनको लगा देंगे तो इससे आपके जो प्रॉब्लम है उसमें बहुत ही वंडरफुल रिलीफ मिलेगा। ये देखिए, मैंने जो ब्लैक कलर से हाईलाइट किया है इससे आप देख सकते हैं ये पॉइंट्स हैं LI4, LI11 एंड ST45। इन पॉइंट से जो हमारी प्रॉब्लम है उसमें हमें रिलीफ मिलेगा। हम इसको रेगुलर यूज़ करेंगे। अगर आप कलर्स लगा रहे हैं तो भी और अगर आप मैग्नेट्स अप्लाई कर रहे हैं तो भी, दोनों ही कंडीशंस में आपको जो प्रॉब्लम है उसके लिए इन चीज़ों को अप्लाई करना है 10 to 12 आवर के लिए। आप रात को सोते समय मैग्नेट्स और कलर्स को अप्लाई करके सो सकते हैं और सुबह उठ के आप इनको उतार के मैग्नेट्स को संभाल के रख सकते हैं। और इससे जो आप रेगुलर यूज़ में लेके आएंगे तो इससे जो आपकी एलर्जिक प्रॉब्लम है उसमें आपको बहुत ही अच्छा और वंडरफुल रिजल्ट मिलेगा। आई होप इस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिली होगी आपकी एलर्जी से छुटकारा पाने के लिए। ऐसे ही आगे आने वाले वीडियोस में भी मैं आपको कुछ घरेलू नुस्खे और एक्यूप्रेशर के साथ ट्रीटमेंट बताते रहूँगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी किसी प्रॉब्लम पर वीडियो बनाऊँ तो आप मुझे कॉमेंट कर सकते हैं, या फिर अगर आप मेरे साथ बात करना चाहते हैं तो आप मेरी ऑफिशियल मेल ID simrankaur@healthypodium.com पर आप मुझे मेल कर सकते हैं, या फिर मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट हेल्दी पोडियम के नाम से ही है, वहाँ पर भी आप मुझे DM कर सकते हैं। एज सुन एज पॉसिबल मैं आपकी मेल का और आपके मैसेज का रिप्लाई ज़रूर दूंगी। सो स्टे ट्यून्ड गाइज फॉर मोर वीडियोज़। थैंक यू।